हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू केवीज किचन। आज हम मीठी सेवई बनाएंगे। ये सावन के महीने की विशेष रेसिपी है और रक्षाबंधन पर बनाई जाती है। इसको आप वैसे कभी भी बना सकते हैं क्योंकि खाने में ये बहुत ही टेस्टी होती है। जब भी आपका कुछ मीठा खाने का मन करे तो आप इसको बना सकते हैं। आइए शुरू करते हैं मीठी सेवई बनाना। मीठी सेवई बनाने के लिए हमने यहाँ पर 1 कटोरी रोस्टेड सेवई ली है। आप प्लेन सेवई भी ले सकते हैं। यहाँ पर हमने कढ़ाई में 1 बड़ा चम्मच देसी घी डाल दिया है। इसको थोड़ा गर्म होने देंगे। घी मेल्ट होने लग गया है। घी मेल्ट हो गया है। अब इसमें हम ये सेवइयां डाल लेंगे। वैसे तो फ्रेंड्स ये रोस्टेड सेवइयां हैं, इनको हम हल्का हल्का ही रोस्ट करेंगे। इनको धीमी आंच पर ही हमें भूनना है। इनको चलाते रहें। इनको हमें थोड़ा ध्यान से ही भूनना है क्योंकि ये जल्दी ही नीचे लग जाती हैं। इसके साथ में हम यहाँ पर इसमें कटे हुए बादाम डाल रहे हैं। आप अपनी इच्छा अनुसार कोई भी ड्राई फ्रूट्स इसमें यूज कर सकते हैं, काजू भी डाल सकते हैं। हम यहाँ पर बादाम डाल रहे हैं। बादाम को हमने काट लिया है, लंबी लंबी शेप में काटा है हमने। बादाम को भी हम इसके साथ थोड़ा भून लेंगे। सेवइयां भूनकर तैयार हैं। इनको हम ज्यादा नहीं भून रहे हैं क्योंकि ये रोस्टेड सेवइयां हैं। अब इसमें हम 1 कप के आसपास पानी डालेंगे। पानी को आप थोड़ा सा आहिस्ता आहिस्ता डालें ताकि ये ऊपर को उठे नहीं। यहाँ पर इसमें हमने 1 कप पानी डाला है। 1 कप और डालते हैं और इसको चला लेंगे। अब इसको हमें पानी के साथ अच्छे से पकाना है। सेवइयां में डालने के लिए हम यहाँ पर आधा कटोरी चीनी ले रहे हैं। आप अपने अकॉर्डिंग अपने स्वाद अनुसार कम ज्यादा कर सकते हैं इसको। देखिए पानी में सेवई पक गई है। अब इसमें हम ये चीनी ऐड कर देंगे। इसको भी चलाएंगे। पानी सूख गया है। अब इसमें हम दूध ऐड करेंगे। यहाँ पर हमने आधा लीटर फुल क्रीम दूध लिया है जिसको हमने पहले से ही गर्म कर लिया है। अब इसको हम इसमें ऐड करते हैं। इसको इसमें धीरे धीरे ऐड करेंगे। फुल क्रीम दूध से ये और भी अच्छी बनती है। इसको मिक्स कर लें और इसको मीडियम आंच पर पका लें। इसको बीच बीच में चलाते रहें। इसमें उबाल आने लगा है। अब हम गैस को सिम कर लेते हैं। इसको धीमी आंच पर 5 मिनट तक पकने दें। इसको फिर से चला लेते हैं। इसमें हम 1 चम्मच घी ऐड कर रहे हैं ऊपर से भी, इससे इसमें और अच्छा टेस्ट आएगा। आप चाहें तो ना भी डालें। घी को भी इसके साथ पका लें। और इसको थोड़ा सा और पकने दें। चेक कर लेते हैं। सेवई बनकर तैयार है। अब इनको एक बाउल में सर्व कर लेते हैं। बहुत ही अच्छी सेवई बनकर तैयार हुई है। सेवई को हमने एक बाउल में पलट लिया है। बहुत ही अच्छी सेवई बनकर तैयार हुई है। आप भी इसको घर में जरूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको मेरे द्वारा बनाई गई ये सेवई की रेसिपी पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।